الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. آج کی تراویح میں 21واں جز پڑھا گیا، جس میں ہم نے سورۃ العنکبوت کی آخری آیتیں، سورۃ الروم، سورۃ لقمان، سورۃ السجدہ اور پھر سورۃ الاحزاب کا ابتدائی نصف حصہ، اتنی سورتیں ہم نے سنی. جو آیت میں نے پڑھی ہے درس کے لیے وہ سورہ لقمان کی آیت ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے تمام انسانوں سے مخاطب ہو کر، صرف اہل ایمان اور مسلمانوں سے نہیں، تمام انسانوں سے مخاطب ہو کر آخرت کی فکر کرنے کی دعوت دی ہے کہ آخرت جو آنے والی ہے، اور یقیناً آنے والی ہے اور بہت جلد آنے والی ہے، اس کی فکر کرو اور اس کی فکر کو لے کر زندگی گزارا کرو، اس کی فکر کو لے کر جیا کرو. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایوہ الناس اتقوا ربکم، اے لوگو ڈرو اپنے رب سے. وَخْشَوْ يَوْمَ لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ، اور ڈرو اس دن سے جس دن کوئی باپ اپنے بیٹے کے کام نہ آئے گا. وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَنْ وَالِدِهِ شَيْئًا، اور نہ ہی کوئی بیٹا باپ کے کام آئے گا. اِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقْ، اور جان رکھو کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورِ، اور شیطان جو بڑا دھوکے باز ہے وہ ہرگز ہرگز اللہ کے سلسلے میں تمہیں دھوکے میں نہ رکھے. تو ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ رب العزت اس آیت میں ہم سب کو عمل کی طرف بلا رہا ہے، کہا کہ عمل کر لو. جب تک سانسوں کا سفر جاری ہے، جب تک زندگی باقی ہے، عمل کر لو، کیونکہ جب آنکھ بند ہوگی تو آنکھ بند ہونے کے بعد جو مرحلے ہیں یہاں تمہیں کوئی چیز کام آنے والی نہیں، نہ مال، نہ دولت، نہ عہدہ، نہ منصب، نہ عزت، نہ شہرت، کوئی چیز کام آنے والی نہیں. دنیا میں باپ مصیبت میں پھنستا ہے، بیٹا تڑپ جاتا ہے، مدد کر کے کسی طرح باپ کو مصیبت سے نکالتا ہے. بیٹا مصیبت میں پھنستا ہے تو باپ تڑپ جاتا ہے، بیٹے کو کسی طرح سے وہ مصیبت سے نکالتا ہے. ایک دوسرے کی مدد کر کے مصیبت سے دنیا میں تم ایک دوسرے کو نکال لیتے ہو، پر آنکھ بند ہونے کے بعد جو عالم ہے، آنکھ بند ہونے کے بعد کی جو دنیا ہے، یہاں کوئی مددگار نہیں، یہاں کوئی سفارشی نہیں، یہاں ایک ہی چیز کام آنے والی اور وہ ہے تمہارا اپنا عمل. تو لہٰذا عمل کر لو، اور عمل کر کے آخرت کا توشہ تیار کر لو.
कहा इन्ना वाद अल्लाह हक, अल्लाह का वादा बर हक है। अल्लाह ये जो कह रहा है बार बार कि दुनिया जानी है, दुनिया फानी है, आखिरत आनी है, अल्लाह का ये वादा बर हक है। फला तगुर्रन्नकुमुल हयातुद दुनिया, होशियार, दुनियावी जिंदगी, दुनिया बहुत धोखा देती है, होशियार इस दुनिया के धोखे में मुबतला ना होना। वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गरूर, और होशियार के शैतान जो बड़ा मक्कार है, बड़ा अय्यार है, बड़ा धोखेबाज है, शैतान के फरेब में, शैतान के धोखे में मुबतला ना होना। दुनिया क्या है? खुद कुरान ने कहा मताउल गुरूर है दुनिया, मताउल गुरूर, ये धोखे का सामान है ये दुनिया और कुछ नहीं। और ये कब समझ में आती है हकीकत इंसान को? जब मौत का फरिश्ता सराहने खड़ा रहता है, दुनिया से जाने का वक्त होता है, तब इंसान को यह हकीकत समझ में आती है कि वाकई दुनिया मताउल गुरूर है। जब अस्पताल में होते हैं, बिस्तरे मर्ग पे होते हैं, वहां समझ में आता है कि दुनिया वाकई धोखे का सामान है, हमने इसे क्या समझ रखा था। कामयाब इंसान वो है जो इस सबक को वक्त से पहले समझ जाए, वक्त से पहले समझ जाए और समझ कर अमल कर ले, तैयारी कर ले, वो कामयाब इंसान है। सही मुस्लिम की हदीस है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं मिनकुम मिन अहद इल्ला वसयुकल्लिमुहु रब्बुहु लैस बैनहु व बैनहु तर्जमान। कि लोगों वो घड़ी आने वाली है, वो वक्त आने वाला है और कियामत का वो दिन आने वाला है जब तुम में हर शख्स से उसका रब डायरेक्ट बात करेगा, अल्लाह बंदे से डायरेक्ट बात करेगा। रब और बंदे के दरमियान कोई तर्जमान ना होगा, कोई ट्रांसलेटर ना होगा। रब के सवालात होंगे और बंदे को जवाबात देने होंगे। मैं मिनकुम मिन अहद इल्ला वसयुकल्लिमुहु रब्बुहु लैस बैनहु व बैनहु तर्जमान फयंजुरु अयमन मिन फला यरा इल्ला मा कद्दम। बंदा परेशान होकर दाएं देखेगा, सिवाय अपने अमल के कुछ नजर नहीं आएगा। वयंजुरु अयसरा मिन, बंदा परेशान होकर बाएं देखेगा। फला यरा इला इल्ला मा कद्दम, सिवाय अपने अमल के कुछ नजर नहीं आएगा। कहा फत्तकुन्नार वलौ बिशिक तमरा। तो लिहाजा लोगों नारे जहन्नम से बच जाओ, भले से आधा खजूर सदका करके ही सही। ये कितनी बड़ी बात है, देखो आधे खजूर का सदका भी हमें नारे जहन्नम से बचा सकता है, आधे खजूर का सदका भी हमारे अंजाम को बेहतर बना सकता है। तो मतलब ये हुआ नेकी और अमल वो कितना मामूली क्यों ना हो, उसे मामूली मत समझो, नेकी को हकीर मत समझो। कौन सी नेकी बेड़ा पार कर दे, कौन सा अमल अल्लाह के पास आखिरत में काम आ जाए, कहां नहीं जा सकता। तो लिहाजा अमल किए जाओ, अमल किए जाओ, यही अमल है जो तुम्हें बचाने वाला। अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह अन्हु का कौल इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह ने सही बुखारी में रिवायत किया है कि अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह अन्हु कहा करते थे इर्तहलत दुनिया मुदबिरा वर्तहलत आखिरत मुकबिला ولكل واحد منهما بنون فكونوا من ابناء الاخره ولا تكونوا من ابناء الدنيا। हजरत अली कहते थे लोगों दुनिया पीठ फेर कर जा रही है और आखिरत तुम्हारे सामने आ रही है और दुनिया और आखिरत दोनों के चाहने वाले हैं, दुनिया के भी परस्तार हैं, आखिरत के भी परस्तार हैं। तुम आखिरत के चाहने वाले बनो,
दुनिया के आशिक ना बनो, दुनिया के चाहने वाले ना बनो। तो हजरात इस सबक को कभी नहीं भूलना है कि ये जो दुनिया की जिंदगी मिली हुई है ना, इसकी पाई पाई का हमको हिसाब देना है, इसके लम्हे लम्हे का हमको हिसाब देना है, जो जो यहां हम कह रहे हैं उसका हिसाब देना है, जो जो हम यहां कर रहे हैं उसका हिसाब देना है। हिसाब, यौमुल हिसाब आने वाला है। किसका हिसाब आसान होगा? जो इस दुनिया में आखिरत की फिक्र को लेके जीते हैं कि ये दुनिया हमेशा की नहीं है, आरजी तौर पर हम यहां भेजे गए हैं, यहां से हमें जाना है, रब के सामने जवाबदेही करनी है, आखिरत की फिक्र को लेकर जो लोग जीते हैं उनके लिए यह हिसाब आसान होगा। और जो दुनिया में दुनिया के लिए जीते हैं, दुनिया के परिस्तार बन के जीते हैं, उनके जीने के अंदाज में कहीं आखिरत दिखती ही नहीं, आखिरत नजर आती ही नहीं, उनके लिए हिसाब का दिन आसान न होगा, हिसाबों की हिसाब की घड़ी आसान न होगी। इसलिए मोहतरम भाइयों, अमल सालेह कर लेना चाहिए। ये जो मौका हमें मिला हुआ है, ये मौका दोबारा मिलने वाला नहीं, ये चांस दोबारा मिलने वाली नहीं। इसलिए जब तक ये सांसों का सफर जारी है, अमल कर लेना चाहिए, बेहतर से बेहतर अमल कर लेना चाहिए। और जो खताएं हो जाती हैं, गुनाह हो जाते हैं, लग्जिशें हो जाती हैं, बशर हैं हम सब, इंसान हैं हम सब, यकीनन जैसी बंदगी का हुक्म हमें है वैसी बंदगी हमसे नहीं हो पा रही है, जितना अमल करना चाहिए हम नहीं कर पा रहे हैं, सुबह शाम गुनाह हो रहे हैं हमसे, गुनाहों का एहसास करके सच्चे दिल से तौबा कर लेना चाहिए और अमल सालेह के मैदान में आगे बढ़ते रहना चाहिए। रब्बुल इज्जत वो रहमान है, वो रहीम है, वो गफूर है, वो बंदों पर बड़ा मेहरबान है। जो बंदे नदामत के आंसू लेके उसके दरबार में जाएंगे, वो उन्हें अपने दामन रहमत में जगह देगा, वो अपने साए रहमत में उन बंदों को जगह देगा। रब्बुल इज्जत से दुआ है कि परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को आखिरत की फिक्र लेकर जीने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह दुनिया के फरेब और दुनिया के धोखे से हमारी हिफाजत फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।